एक ऐसा जानवर जो इंसान से 5 गुना ज्यादा जीता है। ग्रीनलैंड शार्क, दुनिया का सबसे लॉन्ग लिविंग एनिमल। इस शार्क का नाम ग्रीनलैंड इसलिए रखा गया है क्योंकि ये ज्यादातर आर्कटिक ओशन के ठंडे पानी जैसे ग्रीनलैंड और आइसलैंड के आसपास पाई जाती है। ये शार्क 400 साल तक जिंदा रह सकती है। मतलब आज जो शार्क जिंदा है, शायद उसका जन्म उस समय हुआ होगा जब ताजमहल बन रहा था। इनका ग्रोथ सिर्फ 1 सेंटीमीटर प्रति वर्ष होता है और ये आर्कटिक ओशन की एक्सट्रीम कोल्ड डेप्थ में रहती हैं। इसी वजह से इनका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है और लाइफ हो जाती है सुपर लॉन्ग। सोचो, अगर इंसान को भी ऐसा मेटाबॉलिज्म मिल जाए तो क्या हम 400 साल जी सकते हैं?